लाखों रुपए आप बचा सकते हो सिर्फ इस एक वीडियो से, अगर आपने वीडियो एंड तक देख ली तो। इटारना 24 किलोमीटर, द्वारा 38 किलोमीटर, डोईवाला 25 किलोमीटर और होरावाला 35 किलोमीटर है रायपुर देहरादून से। और इन चारों जगह प्राइस 15,000 रुपये पर गज से भी अधिक है। लेकिन इन 4 लोकेशनों से भी कम रेट पे 12 किलोमीटर की डिस्टेंस पे एक ऐसी लोकेशन है जहां से न्यू NH हाईवे पास होने जा रहा है, जो मसूरी धनौल्टी का न्यू रूट रहने वाला है, जहां का व्यू और एनवायरनमेंट अल्टीमेट है। अगर आप इस प्रोजेक्ट की पूरी जानकारी चाहते हो तो फॉलो करके कमेंट में डिटेल्स लिखें और आप तक डिटेल्स मैसेज कर दी जाएगी।